यहाँ पे आप जो सिल्वर कलर का मेटल दिख रहे हैं वो कैल्शियम मेटल है जो एक प्योर फॉर्म में प्रेजेंट होता है। कैल्शियम जो होता है इसका एटॉमिक नंबर 20 होता है और ये हवा में प्रेजेंट मॉइस्चर के साथ इजीली रिएक्टिव होता है, मतलब ये हाईली रिएक्टिव होता है, इसलिए इसे एक एम्प्यूल में भर के रखा जाता है। जब हम इस एम्प्यूल को ब्रेक करते हैं तो जो कैल्शियम के जो स्मॉल पीसेस होते हैं वो सेपरेट आउट हो जाते हैं। अब हम क्या करेंगे, इस कैल्शियम के जो स्मॉल पीसेस है उसे पिक करेंगे और इसे हम एक बीकर में जो पानी है उसमें डाल के देखते हैं। जैसे हम कैल्शियम को इस बीकर में डालते हैं, कैल्शियम कन्वर्टेड इनटू इट्स हाइड्रोक्साइड, जिसके कारण क्या होता है, वाटर का कलर वाइट हो जाता है। एंड जैसे कैल्शियम इसके साथ रिएक्ट करता है, यहाँ से हाइड्रोजन गैस रिलीज होती है। एज हमें पता है कि हाइड्रोजन गैस एक फ्लैमेबल गैस होती है, तो जैसे यहाँ पे हम फायर लेके जाते हैं वहाँ से पॉपअप की साउंड निकलती है।